अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ यास्मीन हुमा ख़ान और आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ शामी कबाब। शामी कबाब सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं और सभी को ये रेसिपी ऐसी है कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद होती है। और आगे ईद आ रही है, ईद के मौके पर आप इसको बनाइए और इसको बिरयानी के साथ में सर्व कर सकते हैं, पराठों के साथ में सर्व कर सकते हैं, किसी भी तरीके से आप इसको रूखा भी खा सकते हैं इसी तरीके से। तो आज हम अपने किचन में शामी कबाब ही बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने तकरीबन 600 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। इसको अच्छे से वॉश करने के बाद में अब ये पकने के लिए तैयार है। 200 ग्राम हमने चने की दाल ली थी और उसको हमने सोक कर दिया तकरीबन 2 से 3 घंटे के लिए। अब ये काफ़ी मोटी मोटी हो चुकी है, इसका मतलब ये है कि ये पकने के लिए एकदम से तैयार है। और इसमें जो मसाले डाले जाएंगे वो कुछ खड़े मसाले होते हैं। 10 से 12 हमने लाल सुर्ख मिर्च ले ली हैं, 10-12 कलियां हमने लहसुन की ले ली हैं, इसको हमने पील कर लिया है। आधी हमने प्याज ली है, एक बड़े साइज़ की अनियन थी उसको मैंने हाफ़ ले लिया है और इसको मैंने स्लाइसेस में मोटा मोटा ही कट कर लिया है। और गरम मसालों में मैंने लिया है 1 फूल जावित्री का, दालचीनी, बड़ी इलायची, नटमेग, 10 से 12 काली मिर्चें, 10 से 12 ही हमारे पास लौंग हैं, 1 टीस्पून सॉल्ट है। इसके अलावा हरे मसाले इसके अंदर ऐड होते हैं जैसे अनियन और हरी मिर्चें, हरा धनिया, वो हम बाद में ऐड करेंगे, कट करके दिखाएंगे भी। तो सबसे पहले हम अपने चिकन को बॉईल कर लेंगे। तो हमने कुकर ले लिया है और कुकर में हम सबसे पहले चने की दाल ही ऐड करेंगे। चने की दाल हम नीचे की साइड ऐड करेंगे। अब इसके अंदर हम डाल देंगे खड़े मसाले जो हमने लिए हैं, लाल मिर्चें, लहसुन और अनियन, ये हम नीचे की साइड डालेंगे, बीच की साइड में। अब इसके ऊपर से हम चिकन ऐड कर देंगे। अब इसके ऊपर से हम डाल देंगे खड़े गरम मसाले। हमने इसमें छोटी इलायची यूज़ नहीं की है क्योंकि हम गरम मसाला पाउडर भी यूज़ करेंगे। और आधा कप हम इसके अंदर पानी डाल देंगे, तकरीबन 200 ml के करीब। और इसमें तकरीबन 2 से 3 सीटियाँ लगा लेंगे यहाँ तक कि दाल जो हमारी है वो टेंडर हो जाए। इतनी ज़्यादा टेंडर ना हो कि बहुत ही आसानी से मैश हो जाए, थोड़ी थोड़ी खड़ी होनी चाहिए। तो हम 2 सीटियाँ ही लगाएंगे सिर्फ। हमने कबाब के मिक्सचर में 2 सीटियाँ लगा ली हैं और इसका जो प्रेशर था उसको हमने रिलीज़ कर दिया है, इसके स्टीम में नहीं छोड़ा है। तो अब हम चेक कर लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा पानी इसके अंदर है। मैं इसकी चने की दाल देख लेती हूँ। तो चने की दाल हमारी टेंडर हो चुकी है और इसके अंदर थोड़ा सा पानी है। तो अब इसको हम हिलाएंगे नहीं, बल्कि बग़ैर हिलाए हुए इसका जो पानी है उसको हम खुश्क कर लेंगे। हाई फ्लेम पर इसका पानी बिल्कुल खुश्क कर लेंगे। अभी इसका मिलाएंगे नहीं सारी चम्मच से, क्योंकि हमें इसके अंदर जो खड़े मसाले हैं उनको बाहर निकालना है। तो इसी तरीके से हम इसको हाई फ्लेम पर इसका जो पानी है उसे खुश्क कर लेंगे। कबाब के मिक्सचर से जो पानी था हमारा वो बिल्कुल खुश्क हो चुका है और इस तरीके से हम बोटियाँ निकालेंगे। चिकन को निकालने के बाद में इसे हम छोटा छोटा इस तरीके से तोड़ लेंगे और उसको फिर हम ग्राइंड कर लेंगे। तो पहले हम अपने इन सारी चीज़ों को ठंडा करेंगे, उसके बाद में हम दाल को और मसालों को ग्राइंड कर लेंगे और इसके बाद में हम इसके चिकन को इस तरीके से शरेट करने के बाद में इसको भी ग्राइंड कर लेंगे। तो इन सारी चीज़ों को हम ग्राइंड करने के बाद में आपको दिखाते हैं। चने की दाल को हमने ग्राइंड कर लिया है ठंडा करने के बाद में, और इसी के अंदर हमने जो खड़े मसाले डाले थे वो सारे इसी जगह पर हमने दाल के साथ में इनको ग्राइंड कर लिया है। इसके अलावा हमने जो चिकन बताया था, ये देखिए चिकन को भी हमने शरेट करने के बाद में इस तरीके से ग्राइंड कर लिया है। और इसके अलावा हमने यहाँ पर हरी मिर्चें, यहाँ 3 हरी मिर्चें ली हैं मैंने बहुत ही ज़्यादा फ़ाइन चॉप कर लिया है। 2-3 टेबल स्पून हमने हरा धनिया लिया है, इसको भी हमने फ़ाइन चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ की अनियन को स्लाइसेस में बारीक कट कर लिया है। तो अब इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। चिकन, चने की दाल, सभी को हम यहाँ मिक्स कर लेंगे। ये कबाब बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनकर तैयार होते हैं। और क्योंकि हमारा जो चिकन होता है वो खुश्क होता है, तो आप चाहें तो इसके अंदर 1 टेबल स्पून के करीब ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि चिकन का जो मिजाज होता है वो खुश्क होता है। तो इसमें ये भी डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है चिकन के साथ में। तो अब इसमें डाल देंगे हम हाफ़ टी स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर, और इसी के अंदर हम ऐड कर लेंगे ये जो मसाले हमने कट करके रखे हैं, हरी मिर्चें, हरा धनिया, अनियन,
और इन सारी चीज़ों को भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इन सारी चीज़ों का जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है कबाब के अंदर। तो इसे जो अनियन होती है हमारी, इसको हम हल्के से इस तरीके से खोल देते हैं तो इसके वर्के अलग हो जाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। तो अब हम इन सारी चीज़ों को फिर से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हमने चिकन के साथ में बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब ये बनाने के लिए कबाब बिल्कुल ही तैयार है। तो अब हम थोड़ा सा हाथों पे पानी लगा लेंगे इस तरीके से और उतना पोर्शन ले लेंगे जितने बड़े हमें कबाब बनाने हैं। कबाब आप छोटे या बड़े अपनी कबाब का हमने सारा कीमा अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब ये कबाब बनाने के लिए तैयार है। तो अब हम इतना पोर्शन ले लेंगे जितने बड़े हमें कबाब चाहिए। कबाब आप छोटे या बड़े अपने साइज़ के मुताबिक बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो, छोटे या बड़े। तो इस तरीके से लेंगे, इसे थोड़ा सा गोल कर लेंगे और इसको इस तरीके से दबा देंगे हथेलियों के बीच। आप देख सकते हैं कि कबाब बनकर हमारा तैयार हो चुका है। बस इसी साइज़ के मैं कबाब बनाकर तैयार कर लूँगी। तो पहले हम कबाब बनाकर तैयार कर लेंगे, उसके बाद में फ्राई करना शुरू करेंगे। ये देखिए, इसी तरीके से पहले हम सारे कबाब बना लेंगे। कबाब को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। ये मैंने 8 कबाब बनाए हैं। इसको हम फ्राई कर लेंगे। एक दफ़ा में आपको जितने कबाब फ्राई करने हो उतने कबाब बना लीजिए और उनको फ्राई कर लीजिए। इस वक्त में आप ऐसा भी कर सकते हैं कि सारे कबाबों को इस तरीके से बनाकर ज़िपलॉक बैग में उठाकर रख दीजिए और फ्रीज़र में रख दीजिए। तकरीबन 1 हफ़्ते तक ये ख़राब नहीं होते। 1 हफ़्ते तक आप इसको निकाल कर जब आपका दिल करे फ्राई करें और खाया जा सकता है। तो अब मैं इसको फ्राई करना स्टार्ट करती हूँ। फ्राई करने के लिए मैंने एक डोसा तवा ले लिया है। इसको हमने हल्का सा गर्म कर लिया है और इस पर अब हम ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून ऑयल इस तरीके से और अपने कबाबों को लगा देंगे। मैं इसको शैलो फ्राई करने जा रही हूँ। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन इसको अंडे में डिप करना पड़ेगा। अगर आप डीप फ्राई करना चाहते हैं तो इसको अंडे में डिप करके करना पड़ेगा। और ये एक ही दफ़ा में हमारे ये जो पैन है काफ़ी बड़ा है, एक ही दफ़ा में हमारे सारे कबाब फ्राई हो जाएंगे। और इस पर हम थोड़ा सा तेल और ऐड कर देंगे। और इसे लाइट गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। कबाब को सेकते हुए तकरीबन 1 मिनट हो चुका है। तो इसकी हम साइडें चेंज कर देंगे। देखिए, कबाब का बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है और यही कलर हमको चाहिए। तो हम आहिस्ता आहिस्ता से सारे कबाब अपने इसी तरीके से फ्लिप कर देंगे। गैस का फ्लेम हमने मीडियम करके रखा हुआ है और मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राई कर रहे हैं। ये देखिए कितना अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है और यही कलर चाहिए हमें दोनों साइड से हमारे कबाब का। ये देखिए, तो एक साइड से भी हम इसी तरीके से सेक लेंगे, दूसरी साइड से भी हम इसी तरीके से सेक लेंगे। और जब हमारे एक साइड से सीखने में तकरीबन 1 से 1.5 मिनट का टाइम लगेगा इसको इस तरीके का कलर आने में। दोनों साइड से हमारे कबाब सिककर तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है और यही कलर हमें चाहिए होता है। कबाब अगर कच्चे होते हैं या बिल्कुल हल्के से सिके होते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते। बिल्कुल ऐसा ही कलर होना चाहिए हमारे कबाबों का, तब ये बहुत ही ज़्यादा ऊपर से क्रिस्पी होते हैं और अंदर से सॉफ्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं। तो मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ कितने बढ़िया लग रहे हैं हमारे कबाब। ये देखिए, और इसी तरीके से हम सारे कबाब बाहर निकाल लेंगे और इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। ये चिकन के कबाब में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। बिरयानी के साथ में आप सर्व कर सकते हैं, इसे पराठे के साथ में सर्व कर सकते हैं। और अगर कभी दिल चाहे कुछ स्पाइसी खाने का तो आप ऐसे भी खा सकते हैं इनको। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है, उसकी प्लेटिंग कर लेंगे।
बहुत ही मज़ेदार चिकन के शामी कबाब बनकर तैयार हैं। आप इसको ईद पर ज़रूर ट्राई करें और इसको बिरयानी के साथ में रख सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगेंगे आपको और आपके मेहमानों को इंशाल्लाह ज़रूर पसंद आएंगे। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ एक नई और बहुत ही बढ़िया रेसिपी के साथ में। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।